दोस्तों कई पेरेंट्स मुझसे पूछते हैं कि हमारे बच्चे को सर्दी खांसी हो गई है, हम उसको दूध दे सकते हैं या नहीं दे सकते हैं। तो दोस्तों आप हमेशा ध्यान रखिए कि आप अपने बच्चे को दूध दे सकते हैं, लेकिन आप प्लेन दूध नहीं देंगे। दूध में थोड़ी सी हल्दी डालकर दें या दूध में थोड़ा सा अदरक डालकर दें। और हमेशा ध्यान रखें कि उसको गाढ़ा या मलाई वाला दूध ना दें, थोड़ा सा पानी मिलाकर दूध दें। तो आप देखेंगे कि उस दूध को देने से आपके बच्चे की सर्दी खांसी में कोई नुकसान नहीं होगा। इवन उल्टा ये सब चीजें डालने से आपके बच्चे की सर्दी खांसी ठीक होगी। जय आयुर्वेद।